नारायणपुर से बड़ी खबर। अबुझमाड़ के अंदर जंगलों में मिला है एक छुपा हुआ जलप्रपात फरस बेड़ा। अब तक ये इलाका नक्सल गतिविधियों के लिए बदनाम था, लेकिन अब कुछ लोग दुर्गम रास्तों को पार करके यहाँ तक पहुँच रहे हैं। सोचिए, जब इलाके से नक्सलवाद हटेगा तब छत्तीसगढ़ के ये हिस्से पर्यटन का नया नक्शा बना सकते हैं।